और दोस्तों, आज हम एक सीलिंग फैन की एक उसमें फॉल्ट है, उसको निकालेंगे। ये लटकते हुए खचर खचर किट किट कुट कुट की आवाज करता रहता है और ऊपर एकदम से रुक जाता है। चलते चलते कुछ देर तक चलने के बाद ये रुक जाता है। मेरा वीडियो अगर पसंद आए आपको तो वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब आगे की प्रोसेस बताता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें इस तरीके की आवाज आएगी। ऐसी आवाज दोस्तों इसमें आती है। इसका फॉल्ट निकालने की कोशिश करेंगे। आप इसको देखते रहिए, वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। आखिर तक मैं इसमें बताऊंगा क्या कमी है और पूरी जानकारी आपको देता रहूंगा। दोस्तों, इस तरीके से मैं इसको ओपन करता हूं और इसको खोल करके देखते हैं अंदर इसमें क्या दिक्कत आ रही है, क्या कमी है इसमें। इसको साइड में रख देते हैं। फिर हम इसको इस तरीके से इसको खोलते हैं। दोस्तों, ये लाइव मैं आपको बता रहा हूँ इसमें क्या फॉल्ट है, क्या कमी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, थोड़ा सा वीडियो अगर लंबा हो जाए तो एडजस्ट कर लेना। शायद बहुत सालों से ये खुला नहीं है, इसलिए इसके नट बोल्ट टाइट खुल रहे हैं। क्या होता है, कभी कभी पंखा जब चलता रहता है तो कस्टमर उसको देखते भी नहीं है जब तक कोई। देखिए दोस्तों, इसकी पेपर झड़ने के कगार पर है। इसकी स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई है। इसकी बेरिंग पूरी तरह से खराब हो चुकी है। इसकी नीचे की कॉलर की सीट भी कट चुकी है इसकी। इसके लिए हमें इसकी दोनों बेरिंगें बदलना पड़ेंगी। इसके लिए हमें नई बेरिंग, इसकी ऊपर की बेरिंग, नीचे की बेरिंग दोनों ही पूरी तरह से सूख चुकी हैं और टूट चुकी हैं। ये प्ले भी हो चुकी हैं। इस तरीके से अब इसको हम और खोलते हैं। दोस्तों, इसमें हम कुछ देर के लिए वार्निश डालकर छोड़ देते हैं। इसको थोड़ी 1-2 घंटे बाद इसको खोला जाएगा, जिससे कि इसके पेपर नहीं टूटेंगे। इसमें पेपर टूटने की समस्या आ रही है।
दोस्तों इस तरीके से इसको बार्निश करके इसको सूखने के लिए रख देते हैं। नमस्कार दोस्तों, जो हमने ये सीलिंग फैन खोला था उसमें पेपर झड़ने की समस्या आ रही थी, इसलिए हमने उसकी ग्रीसिंग करके और इसको हमने ग्राहक को दे दिया है और इससे कह दिया है जब तक ये चल रहा है जब तक चलाओ, उसके बाद में ये फूक जाएगा। तो अब इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उसमें उसकी बेयरिंग ऊपर की निकल नहीं रही थी। निकलने हमने सब कोशिश करने के बाद भी वो बेयरिंग नहीं निकली, इसलिए जब तक ना वो नहीं फूकती नहीं है तब तक ये वीडियो ग्रीसिंग करके हमने बना दी है उसको। बनाने के बाद ग्राहक को दे दिया है और वो बढ़िया चल रहा है। उसमें जो समस्या थी वो हटा दी गई है, उसकी सीट भर दी गई है। ठीक है दोस्तों, मेरे मेरा वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों, इससे मेरे मेरे को मोटिवेशन मिलता है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि अच्छी जो वीडियो मैं सबसे पहले डालूँगा तो सबसे पहले आपको मिलेंगी।